तो हेलो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं ये इंटेक्स का बूफर है। इसका जो है ये वॉल्यूम ख़राब हो चुका है, तीनों बेस, ट्रेबल और वॉल्यूम। तो चलिए आइए इसे चेंज करते हैं और देखते हैं कि कैसे चेंज करते हैं। अब देख सकते हैं ये 6 पिन का वॉल्यूम है जो कि B104 का है, और ये भी है सेम 6 पिन, और ये 3 पिन का है जो B100K का है। चलिए इसे आज चेंज करना है। देख पा रहे हैं ये 6, ये 3, ये 6 पिन का। तो चलिए यहाँ से इसे चेंज कर लेते हैं सोल्डरिंग आयरन की जरूरत। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने जो है सोल्डरिंग आयरन से सब जो है वॉल्यूम इसे निकाल चुके हैं। अब देख पा रहे हैं ट्रेबल, बेस और वॉल्यूम तीनों। अब देख सकते हैं ये जो है मेरा ख़राब वॉल्यूम सब ये निकाल के यहाँ रख चुके हैं। देख पा रहे हैं ये ख़राब से वॉल्यूम है, और यहाँ दिखाते हैं आपको ये है न्यू, इसे हम यहाँ लगाना है, सेट करना है। तो चलिए एक करके इसे सेट करते हैं। तो ये हो गया 6 पिन, ये है 3 पिन B100K का, और यह है 6 पिन B104। तो तीनों देखिए यहाँ पे लग चुका है। इसका जो चेक सब है इसका यहाँ पे फोल्ड कर देंगे ताकि पकड़ में आए मजबूती में, इसकी वॉल्यूम को जो है पकड़ में आ जाएगा। ठीक है, ये सबको फोल्ड कर लेते हैं अच्छी तरह से। अब देख पा रहे हैं ये एकदम फोल्ड में आ चुका है, फोल्ड हो चुका है। अब जो सोल्डरिंग आयरन से अब एक एक करके पिन को जो है सोल्डरिंग करना पड़ेगा। तो सबको अच्छी तरह से बारी के बारी सबको सोल्डरिंग कर लेना है एक एक करके। देखें कि कहीं शॉर्ट ना हो। ये जो देख पा रहे हैं जो अभी किए ये दोनों आपस में शॉर्ट नहीं है, और जो शॉर्ट नहीं है उसे सिंगल ही करना है। जैसे कि ये तीनों पिन अलग अलग है। आराम से कर लें दोस्तों। मैंने स्पीड थोड़ा बढ़ा दी है ताकि टाइम में कम टाइम पे हो सके पूरा। यहाँ भी कंप्लीट हो चुका है ऊपर साइड पिन सब। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि शॉर्ट ना हो। शॉर्ट होने से कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो वॉल्यूम है वो ऑटोमेटिक साउंड हाई रहेगा। उसके बाद ग्राउंड सब जो है वहाँ पे सोल्डरिंग कर लिया, आप देख सकते हैं इसे। तो ये हो चुका है, देख पा रहे हैं। ठीक है, अच्छे से देख लीजिए तो कहीं शॉर्ट नहीं है, अच्छी तरह से देख लीजिए। सेट करते हैं बॉडी पे। अब इसका स्क्रू लगा लेते हैं। इसी तरह दोस्तों आप अपने घर से खुद से इसी तरह बना सकते हैं, आसानी से चेंज कर सकते हैं वॉल्यूम।
ना ही कोई दुकान जाने की ज़रूरत पड़ेगी आपको। तो ये है मेरा वूफर कंप्लीट हो चुका है। अब इसे सेटअप करते हैं। यहाँ जो है ये हो चुका है, इसे अच्छी तरह से लगा लें। तो ये लग चुका है ब्रो। अब देते हैं इसका पावर सप्लाई। तो देख सकते हैं पावर सप्लाई दे चुके हैं लोग दोस्तों, लेकिन एक काम मैंने ये जो है स्पीकर कनेक्ट नहीं